तो देखो यार, कॉलेज स्टूडेंट के लिए ये 3 बाइक जो आपको कॉलेज में जीरो से हीरो बना देगा। हाँ भाई सच में। और लास्ट वाली बाइक तो इतना ज्यादा महंगा है कि उसको खरीदते वक्त कॉलेज के प्रिंसिपल का भी घर चला जाएगा, तो उसे गलती से भी मिस मत करना। लेकिन उससे पहले आप मुझसे प्रॉमिस करो, जैसे ही आपकी फेवरेट बाइक आएगी आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दोगे। तो चलो शुरू करते हैं। नंबर 3 पर आती है BMW S1000RR, जिसका स्टार्टिंग प्राइस है 20,70,000 रुपए। अब नंबर 2 पर आती है हम सबकी फेवरेट Kawasaki Ninja S2R, जिसका स्टार्टिंग प्राइस है 80 लाख रुपए। अब आता है इन दोनों का सरदार यानी कि Ducati Super Leggera V4, जिसका स्टार्टिंग प्राइस है 1,40,40,00,000 रुपए। इसको खरीदने के लिए कॉलेज के प्रिंसिपल का भी औकात नहीं।